الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وقدوتنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأولاده وأزواجه وأنصاره وأتباعه وأشياعه ومحبيه وأمته وعلينا معهم أجمعين وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من كان يريد حرث الآخرة نزد له في حرثه ومن كان يريد حرث الدنيا نؤته منها وما له في الآخرة من نصيب وقال تبارك وتعالى في موضع آخر بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث علم ينتفع به أو صدقة جارية أو ولد صالح يدعو له وقال في حديث آخر سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظل قادر جبار قال فيه شاب نشأ في عبادة الله تعالى أو كما قال سيدنا وهادينا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم میرے محترم بزرگوں اور دوستو میرے غیور نوجوان ساتھیوں اور جن ماؤں اور بہنوں تک میری آواز پہنچ رہی ہے میری مقدس پاکیزہ مائیں اور بہنیں اوپر کا مائک چل رہا ہے نا اوپر کا مائک چل رہا ہے نا میری مقدس پاکیزہ مائیں اور بہنیں اس وقت میں نے آپ حضرات کے سامنے قرآن کریم کی دو آیت کریمہ تلاوت کی ہے اور اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی دو حدیث شریف پڑھی ہے جس میں سے پہلے حدیث کے راوی پہلے حدیث کی نقل کرنے والے صحابی رسول حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ہیں ایک زبردست صحابی ہیں اور ایک جلیل القدر صحابی ہیں بہت اونچے درجے کے صحابی ہیں دادا جان مولانا عبدالحلیم صاحب نور اللہ مرقدہ برد اللہ مزجع جب بھی کسی صحابی کا نام آتا فرماتے کہ بڑے اونچے درجے کے صحابی ہیں بڑے جلیل القدر صحابی ہیں پھر فوراً فرماتے کہ ہر صحابی جلیل القدر ہوا کرتا ہے ہر صحابی اونچے درجے کا ہوا کرتا ہے یہ جو معیار اور لیول قائم کیے جاتے ہیں صحابہ کرام کے درمیان یہ ان کے آپس کے اعتبار سے ہوتے ہیں ورنہ ہمارے اور آپ کے اعتبار سے ہر صحابی عظمت و تقدس کی اس بلندی پر پہنچا ہوا ہے جہاں کے بعد والے کوئی ولایت کی بزرگی اور چوٹی کو سر کر لے اور اس کی انتہا کو پہنچ جائے پھر بھی کسی صحابی کی گرد کو نہیں پا سکتا ہے اس لیے کہ سب کچھ ہونے کے باوجود وہ دو آنکھیں کہاں سے لے کر کے آئے گا جس نے اسلام اور ایمان کی حالت میں اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار کیا ہے وہ چند ثانیے چند لمحے چند سیکنڈ چند منٹ کہاں سے لے کر کے آئے گا
जिसने इस्लाम और ईमान की हालत में अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोहबत उठाई है। इसीलिए सहाबी की तारीफ में कहा जाता है हुमुल लदीन अदरको सोहबतन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम माल ईमान व मातु अलल ईमान। वो लोग हैं सहाबी जिन्होंने अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोहबत पाई हो, आपको ईमान और इस्लाम की हालत में आपका दीदार किया हो या आपसे मिलना नसीब हुआ हो। इसलिए कि बहुत से नाबीना सहाबी हैं तो देखना शर्त नहीं है, वरना वो नाबीना सहाबी फिर सहाबी नहीं रह जाएंगे। तो चाहे देखे हो और चाहे ईमान और इस्लाम की हालत में आपकी मुलाकात का शरफ हासिल हुआ हो, वो भी सहाबी है, वरना नाबीना सहाबी फिर सहाबी नहीं रह जाएंगे। तो हुमुल लदीना अदरको सुहबतन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम माल ईमान, जिन्होंने ईमान के साथ अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोहबत उठाई और सोहबत पाई और ईमान ही की हालत में दुनिया से गए हैं, इनका वो मकाम है कि इसी दुनिया में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उन्हें रज़ी अल्लाहु अन्हुम व रज़ू अन्हु का सर्टिफिकेट दे दिया है कि अल्लाह उनसे राज़ी हैं, वो उनसे अल्लाह से राज़ी। जिसके बारे में मेरा रब कह रहा है कि मैं उनसे राज़ी हूँ और वो मुझसे राज़ी हैं और उनके लिए हमने जन्नत अलॉट कर रखी है, हम और आप किस मुँह से किसी सहाबी के ख़िलाफ़ अफवाह और बकवास करते हैं या उनके ताल्लुक़ से किसी तरह के दिल में बुरे ख़यालात या ज़ुबान पे हम इस तरह की बातें लाते हैं कि फ़ुला सहाबी में फ़ुला कमी थी। कोई जब सहाबी है तो वह बख्शा बख्शाया हुआ है, वल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नूर नज़र है। जिसको सुप्रीम कोर्ट से बरी कर दिया जा रहा है तो लोअर कोर्ट और हाई कोर्ट वाले कौन होते हैं ये कहने वाले कि सुप्रीम कोर्ट ने गलत किया है? एक तो कह नहीं सकते हैं और अगर कहेंगे ना तो फिर अवमानना का जो केस होता है हद की इज्जत का, सुप्रीम कोर्ट वो लगा करके और हथकड़ी डलवा करके अपने सामने बुलवा लेगा, बता देते हैं। ऐसे ही जब जिसे अल्लाह ने और उसके हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बता दिया कि वो बख्शे बख्शाए हैं और जन्नती हैं, तो हम और आप कौन होते हैं चिपिद्दी और चिपिद्दी का शोरबा किसी सहाबी के ऊपर उंगली उठाएं? इस ताल्लुक से हमेशा अपने जहनो दिमाग को पाक और साफ रखना चाहिए। और अगर कभी कोई इस तरह की बात कहे या करे तो आप समझ जाएं कि आपको दीन नहीं पहुंचा रहा है, ये आपके दीन और इस्लाम को लूटने आया है। कोई इस तरह की बात करे जो सहाबी से बज़न करे, जो ताबेई से बज़न करे, जो तबे ताबेई से बज़न करे, जिनकी खैर होने की और जिनके भले होने की अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गवाही दी है और फरमाया कि खैरुल कुरूनी करनी सुम्मल लदीन यलूनहुम सुम्मल लदीन यलूनहुम सुम्म यफशुल अजीब, कि सबसे बेहतर जमाना मेरा जमाना है और सबसे बेहतरीन जमाने के लोग मेरे जमाने के लोग हैं, फिर इसके बाद जो मेरे जमाने के बाद आएंगे यानी ताबेईन, फिर उसके बाद तबे ताबेईन, जो मुहद्दिसीन गुजरे, जो अइम्मा गुजरे, जो उलमा गुजरे, ये सबसे जमीन में मुकद्दस लोग हैं सहाबे किराम रिजवानुल्लाही ताला अलैहिम अजमाइन के बाद। और एक मुख्तार और चुने हुए लोग हैं, पसंदीदा लोग हैं, जिन्हें अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपने दीन की अपने ईमान की सरबलंदी के वास्ते चुन लिया था। हम और आप किसी भी तरह से अगर उनके ताल्लुक से बदजनी इख्तियार करते हैं या कोई इस तरह की बात करता है तो पहले ही नंबर पे हमें समझने की ज़रूरत है कि यह हमें दीन देने नहीं आया है बल्कि हमारा दीन लेने आया है, यह हमारे दीन इस्लाम को मुस्तहकम नहीं करने आया है बल्कि हमारे दीन और इस्लाम की बुनियादों को मुतजलजल करने आया है और हिला करके वो रख देगा, क्योंकि वो पहली कड़ी है जिनके वास्ते से अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कर नाजिल होने वाला कुरान, नाजिल होने वाला कलाम, आका की अहादीस, आका की सुन्नतें, आका की सीरत, आका की रफ्तार, आका की गुफ्तार, आका की चाल और ढाल और आका की तमाम चीज़ें उन्हीं के वास्ते से नकल होते हुए आई हैं। अगर उन्हीं से बदजनी
नहीं हो गई तो फिर ना कुरान हमारा सही सालिम, ना हमारी अहदीस सही सालिम, ना सुन्नत रसूल सही सालिम, ना हमारा दीन सही सालिम। इस एतबार से हमें और आपको बहुत हसास होने की जरूरत है। ये हमारे अकायद का मसला है, कोई हमारे अमाल का मसला नहीं है कि कोई चूक और गलती हो रही है तो अल्लाह इसमें दरगुजर से काम लेगा। ये इतनी भयंकर चूक हो रही है जो हमारे दीन और ईमान और इस्लाम को ले डूबने वाली है। इसलिए कोई भी अगर इस तरह की अफवाह या बकवास हमसे और आपसे करे तो हमेशा उससे बचने की जरूरत है, उसे भी समझाने की जरूरत है। वो नहीं मानता और समझता है तो अपने आप को संभालने और बचाने और अपनी नस्लों को बचाने की जरूरत है। सहाबी रसूल से बोग्ज रखे, उलमाए हक से बोग्ज रखे और दावा करे कि हम बहुत बड़े दीनदार हैं। मैं आपको चैलेंज के साथ कहता हूं, मेरे सामने लाइए, उसकी शक्ल की नहुसत देख करके मैं ये बता दूंगा कि ये सहाबे कराम से दूरी रखता है। मैं साफ कलवजों में आपसे कह रहा हूं, मैं इस शक्ल देख करके इंशाअल्लाह ताला उसकी पहचान बता दूंगा कि ये सहाबे कराम से बुग्ज रखता है और दूरी रखता है। मुंबई में मैं धरावी में बैठा हुआ था, बाद पे बात निकलती, एक मिनट और सुन लीजिए। एक नौजवान आया दाढ़ी ओढ़ी में बड़े स्टाइल में खड़ा हुआ, तो मैंने अव्वले वाहला में एक शख्स से मैंने कहा कि इस शख्स के अंदर सहाबे कराम वगैरह का अकीदत बिल्कुल नहीं है। और आखिरकार जब उसने नमाज वगैरह शुरू की तो राज खुल गया, धीरे से सब खुल के सामने आ गया। उन्होंने कहा कैसे आपने पहचान लिया? मैंने कहा इनके चेहरों की नहुसत बतला रही होती है कि इनकी अंदर की कैफियत क्या है। इनके चेहरे गवाही दे रहे होते हैं। असहाबे मुस्तफा पे जो उंगली उठाओगे, असहाबे मुस्तफा पे जो उंगली उठाओगे, ऐसी जगह मरोगे कि पानी भी ना पाओगे। असहाबे मुस्तफा से मोहब्बत है लाजमी, असहाबे मुस्तफा से मोहब्बत है लाजमी, इनकार गर करोगे तो जहन्नम में जाओगे। तो ये सहाबी रसूल, ताबई, तबे ताबई, खुद्दाम दीन, अइम्मे किराम, ये हमारे और आपके मोहसिन हैं जिन्होंने दीन और इस्लाम को ऐसे संगीन हालात में संभाल करके, बचा करके, जानों का नजराना पेश करके हमें और आपको पहुंचा दिया है। उन लोगों पर, उन हस्तियों पे अल्लाह करोड़ों करोड़ों रहमतें नाजिल फरमाए, आमीन या रब्बल आलमीन। तो हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला एक जलीलुल कद्र सहाबी हैं, बहुत ऊंचे दर्जे के सहाबी हैं और हर सहाबी जलीलुल कद्र हुआ करता है। इनसे सबसे ज्यादा अका मदनी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मरवी है। उन हदीसें अबू हुरैरा राशुमार पंज हफ्तों से सदो हल अफ्ताद व चार, हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हु की हदीस को अगर गिनना है, शुमार करना है, तो सब 5374 हदीस बनती हैं जो इन्होंने आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत की और नकल की है। किसी सहाबी से इतनी रिवायतें नहीं हैं। और उसकी वजह यह है कि एक तो कसरत से रिवायत करते, दूसरे इनको जो कभी भूल भाल होती थी शुरू में, एक मरतबा इन्होंने अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बताया कि हमें हाफिजा में कुछ गड़बड़ी हो जाती है, भूल हो जाती है। अका मदनी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक कपड़े में फूंक मारी और फरमाया कि इसे सीने से लगा लो। फिर क्या था, बस सीने से लगाना कि काम बन गया। फिर फरमाते हैं जो मैंने सुनी आपकी बात कभी मुझे फिर भूली नहीं, हमेशा याद रही कि अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या बयान किया, आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा। फिर बाद में बड़े ऊंचे मकाम इनके बने और कबीले दौस के रहने वाले हैं। एक सहाबी को अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कबीले दौस में भेजा था कि जाके तबलीग करके आओ, शायद लोग ईमान और इस्लाम कबूल करें। वो गए और बड़ी मेहनत उन्होंने की और लौट करके आए, फरमाया कि कोई भी मानने के लिए तैयार नहीं, अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप उनके खिलाफ बद्दुआ कर दीजिए। आका मदनी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हाथ उठाया तो उन्होंने समझा कि अब बद्दुआ होगी। आपने फरमाया अल्लाहुम्मा हदी दौसन व अती बिहिम, ऐ अल्लाह कबीले दौस को हिदायत दे और उन्हें लेकर के आ। सहाबी रसूल कहने लगे रे यहाँ तो हमने कहा था बद्दुआ दे दीजिए, आप दुआ दे रहे हैं, आप तो रहमतुल्लिल आलमीन थे ना। बद्दुआ तो एकदम लास्ट स्टेज होता है, जब ये समझ जाया जाए कि अब काम बनने वाला नहीं है बगैर इसके, तब गिर करके बद्दुआ की जाती है और टूट करके अल्लाह से तब कहा जाता है, वरना दुआ ही का सहारा हमेशा लेना चाहिए। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह दुआ मांगी और उसके बाद उन सहाबी से फरमाया अरे तुम्हें पता क्या है, कबीले दौस में से बाज बाज हीरे निकलेंगे, हीरे
और हीरे चमकेंगे निकल करके, यही हीरे हैं हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु, जिनकी मैंने इस वक्त रिवायत नकल की है। तो एक दो रिवायत मैंने पढ़ी है और दो आयतें मैंने पढ़ी है जिसमें हमारी और आपकी गफलत का, हमारी और आपकी नादानी का, हमारी और आपकी आखिरत से बेजारी का, हमारी और आपकी दुनिया परस्ती का तस्किरा किया गया है। जो हमने अम्मा पारा की आयत पढ़ी है उसमें अल्लाह क्या फरमाता है, बल तुसिरून अल हयात दुनिया वल आखिरतु खैरुन वअबका। अल्लाह कह रहा है तुम्हारी ये गफलत जो है, आखिरत की जो फिक्र ख़त्म होती जा रही है और आखिरत के बारे में जो सोचते नहीं हो, नमाज से गफलत, रोज़े से गफलत, जिक्र से गफलत, तिलावत से गफलत, हमारी यादों से गफलत, हमारे अहकाम से गफलत, बंदों के हुकूक से गफलत, ये जो पहुंचती चली जा रही है तो उसकी वजह क्या है, अल्लाह हमारी और आपकी बीमारी बता रहा है। और बीमारी के साथ साथ फिर ये समझ लीजिए कि अल्लाह इलाज भी बता रहा है। अल्लाह कह रहा है बल तुसिरून अल हयात दुनिया, वजह यह है कि तुम दुनियावी जिंदगी को तरजीह देते हो। वजह यह है कि तुम्हारे पेशे नज़र हमेशा दुनिया ही रहती है, जहाँ भी तुम बैठते हो दुनियावी बात ही चलती है, जहाँ भी तुम्हारी मुलाकात होती है दुनियावी ताल्लुक ही से तुम बातें करते हो। अभी हमारे चार बूढ़े मिल जाएं, जो बेचारे किसान हैं, खेती बाड़ी करते हैं, तो जब मिलेंगे इस वक्त तो क्या बात करेंगे, गेहूँ का कैसा है, अरे बड़ा तोड़ा था कि नहीं, पानी की ज़रूरत है कि उसी से काम चल जाए, अरे बरिसिया भैरी तन को नुकसान तो नहीं होगा। तो पता चला कि जब हम मिलते हैं तो हमारा पूरा महवर जो होता है, महवर जो हमारा मेन मौजू होता है और जो ख्याल जाता है वो हमेशा दुनिया ही की तरफ जाता है। और चार हमारे बूढ़े ठेले जब मिलते हैं आपस में बात करते हैं, और भैया बेटा हुआ क्या हाल है, अरे पहुंच गया सऊदीया, हाँ हाँ कतर में आजकल लगा है, जॉब अब कैसी है, तनख्वाही उनकी ठीक है, अरे कफील कैसा है, कफील तो बहुत अच्छा माशाल्लाह, अच्छा हाँ 29 तारीख के दे देते पगार की, ओ माशाल्लाह क्या कहने, बहुत अच्छी बात है यार। अरे भैया पूछा मत, हिंदुस्तान में रात या अपने घर रात, अगर बीवी नेक मिल जाए तो जन्नत, और अगर बाहर कमाया जाए कफील नेक मिल जाए तो भी जन्नत। इस तरह की बातें हमारी आमतौर पे हुआ करती, यही हकीकत और यही सच्चाई है, यही हकीकत और यही सच्चाई है। और हमारे यंगस्टर जब जमा होते हैं तो क्या बात होती है, और बताओ मोबाइल ना लिए, अरे कौन वाला, एप्पल, सेब उसका उल्टा हरदम दिखाया जाएगा उल्टा करके, अगर एप्पल आ गया तो जेब में जाने को चाहता नहीं, बाहर ही रहेगा और हरदम उसका सेब दिखाया जाएगा पलट पलट के कि देखिए हमने एप्पल ले रखा है। अच्छा अब जो लोग दिखाते हैं तो लोग उनको गाली भी देने लगते हैं, अब लोग कहते भैया के पास नहीं तू कहाँ दिखावत। कोई जमाना था जब लोग हलो करते थे तो 25 लोग ताकते थे, अरे कैसे बतियावत है ये, तो पुलिस वाले बतिया उतर वायरलेस से, ये कैसे ही बतिया हुआ लगा। उस जमाने में हम लोगों ने मोबाइल लिया था जब इलाके में शायद किसी के पास रहता हो, तो बात वो धोती थी था सीना उन्हें चौड़ा हो जाता था, भाई मोबाइल से बात कर रहे हैं, वायरलेस लिए हुए हैं, 25 लोग देखते थे। और जे का फोन आए जाए पब्लिक प्लेस में अगर बैठा है तो पता चला कि बैठा रहा है तो खड़ा हो जाए, खड़ा रहा है तो टहरे लगे, और कुछ लोग तो जमीन ही खन ना हुए, इतनी जोर जोर टहरे और कूदे और पैरवा पटके कि पता चला कि जमीन वमीन खन डालते थे लोग। अब लोग जोर से बोलते हुए एहतियात करते अगर फोन आता है, क्योंकि अब मालूम है कि जोर से बोलेंगे तो लोग कहेंगे इन्हें चले देखो दिखावे चले न, अब तो भंगियों के पास मोबाइल है, अब तो अभी बड़ा मोबाइल चला रहा है, पता चला नाली साफ करा था फोन आएगा वही नली में हाथ धोएगा तब तक लगा लिया और एप्पल वो लिया है वो दिखावते से वो हमारे पास है। ये हालत अब पहुंच चुकी है। तो हमारे यंगस्टर जब जमा होते हैं तो इस तरह की बातें करते हैं, क्या लिया है, गाड़ी कौन सी है, बुलेट है कि अपाचे है, मोबाइल कौन सा है, और इस तरह के ख्यालात उनके चला करते हैं। तो अल्लाह कह रहा है बल तुसिरून अल हयात दुनिया, मेन जड़ क्या है, मेन प्रॉब्लम क्या है, मेन परेशानी क्या है, कि तुम लोग हमेशा दुनियावी जिंदगी को तरजीह देते हो और इसके ताल्लुक से तुम्हारा चक्कर ऐसा लगा रहता है कि आखिरत से गाफिल हो जाया करते हो, यह भूल जाया करते हो कि हमें दुनिया छोड़नी है, यह भूल जाया करते हो कि दुनिया छोड़ के हमें जाना है, यह भूल जाया
जाया करते हो कि दुनिया हमारी आखिरी मंजिल नहीं है, ये भूल जाया करते हो कि दुनिया हमारा मतमह नजर नहीं है, ये भूल जाया करते हो कि दुनिया हमारे मकसूद जिंदगी नहीं है, ये भूल जाया करते हो कि दुनिया हमारी गुजरगाह ही है, गुजरगाह के अलावा कुछ भी नहीं है। लेकिन ये दुनियावी चक्कर ऐसा तुम्हें घेरे में डाले रहता है कि तुम्हें आखिरत की तरफ तवज्जो ही नहीं होती है। और गफलत की इंतहा बतलाऊं, गफलत की इंतहा हमारी और आपकी इतनी बढ़ चुकी है, इतनी बढ़ चुकी है कि जब हम मस्जिद में इंटर करते हैं और सामने हमें ताबूत दिखता है तो हमारे जहन में यह आता है कि यह ताबूत जो है फुला चचा के लिए रखा हुआ है, हमारे लिए नहीं है। हकीकत है ना, हकीकत है ना, हर शख्स ये सोचता है नऊज़ुबिल्लाह कि फुलां के लिए है, हमारे लिए नहीं है। और वो चचा भी जो आते हैं 90 साल के हो गए हैं, जिनकी खेती कटने को है, वो भी देख करके सोचते हैं कि नहीं अभी हमारे लिए नहीं है, वो भी यही सोचते हैं कि अभी हमारे लिए नहीं है। ये हमारी गफलत की इंतहा है। इसीलिए एक जनाजे में कुछ लोग ले करके जा रहे थे तो एक बुजुर्ग से एक ने ठुनकिया करके पूछ लिया किसका जनाजा है, तो उन्होंने कह दिया कि आपका जनाजा है। अब चेहरे वेहरे का रंग बदल के भाई किसी से कह दिया जाए कि आपका जनाजा है तो उसकी कंडीशन क्या होगी। अब चेहरे का रंग उसका बदल गया नौजवान का, तो उन्होंने फरमाया भाई माजरत चाहता हूँ, आपको बुरा लग गया, चलो मेरा जनाजा है। फिर हजरत ने फरमाया कि देखिए इसमें ये क्या कहना कि किसका जनाजा है, भाई आज उनकी कल हमारी बारी है, आज उन्हें ले जाया जा रहा है कल हमें ले जाया जाएगा। मौत तो अटल है, जैसा कि अभी ये बच्चा बयान कर रहा था कि मौत तो अटल है लेकिन कफन मिलेगा, कब्र मिलेगी, इसकी कोई गारंटी नहीं है। ये तो माना अजल आएगी एक दिन, क्या पता ये कहां रूह परवाज हो, दफन होगा मुकद्दर में हो जाएगा, वरना तुर्बत का कोई भरोसा नहीं। चार गज जमीन मिलेगी कि नहीं मिलेगी, कफन नसीब होगा कि नहीं होगा, इसकी कोई गारंटी नहीं है। हाँ मौत मिलेगी, इसकी गारंटी जरूरी है, क्योंकि जो दहरिये हैं, जो अल्लाह के वजूद को नहीं मानते हैं, जो ये कहते हैं कि मर करके हमें नहीं जीना है, जो ये कहते हैं कि दुनिया एक नेचर सिस्टम पे है और खुद ब खुद वजूद में आ गई है, जो ये कहते हैं कोई इसका क्रिएटर नहीं है, जो ये कहते हैं कि ये क्रिएशन तो है लेकिन क्रिएटर कोई नहीं है, एक मसनू तो है लेकिन कोई साने नहीं है, एक मखलूक तो है लेकिन कोई खालिक नहीं है, इन पागलों से कोई ये जरा पूछे कि जब एक मामूली सी सुई और एक मामूली सी माचिस ये खुद ब खुद नहीं तैयार होती, कोई उसे बनाता है, कोई उसे ईजाद करता है, कोई उसे तैयार करता है, तब जाकर के वो तैयार होती है, तो फिर इतना बड़ा निजाम और इतनी बड़ी कायनात और ये सितारों भरा आसमान और ये चांद और सूरज का एक सिस्टम और निजाम और ये फैलाई हुई पूरी दुनिया और उसमें चलने और बसने वाले इंसान और लाखों नहीं करोड़ों करोड़ बसने वाले इंसान और उनके खुराकों का नज्म और इंतजाम, आखिर ये अपने आप से कैसे चलेगा, ये भी कोई चलाने वाला ही होगा। क्योंकि जो चीज भी बनी हुई होती है उसका कोई ना कोई बनाने वाला होता है, तो बनाने वाला वही है जिसे लॉर्ड और गॉड और रब कहते हैं और जिसे रब्बुल आलमीन कहते हैं। कोई माने या ना माने ये मानना ही पड़ेगा। हमारा पथरी का ऑपरेशन चल रहा था तो उसमें इंजेक्शन देते हैं, आमतौर पे अब तो सुन करते नहीं, इंजेक्शन देते हैं। तो बहरहाल हम लेट गए, हमने कहा लगा दो भाई, लगा दो, कहीं इंजेक्शन लगाओगे, करो ऑपरेशन। ऑपरेशन से जब खाली होने लगे, अभी पूरी तरह से ऑपरेशन मुकम्मल नहीं हुआ था, तो मैं एक तरह से होश ही में था, तो और लौट आया तो हमने कहा कि ऑपरेशन हो गया, तो डॉक्टर शौकत साहब ने कहा हाँ जी हो गया। हमने कहा या अल्लाह तेरा शुक्र है, लकल हम्दुलिल्लाह का शुक्र। तो ऑपरेशन करने वाली जो टीम थी उसमें एक दहरिया भी था, तो कहने लगा लीजिए सब कुछ हम लोगों ने किया और आप कह रहे हैं अल्लाह का शुक्र है। हमने कहा अरे रुक जाइए, बात तो पूरी होने दीजिए, अभी मैं होश में ठीक से नहीं आया हूँ, अभी नीम बेहोशी चल रही है, मैं उससे बात शुरू कर दिया। मैंने कहा बात तो पूरी होने दीजिए, मैं क्या कह रहा हूँ, आपका भी शुक्रिया है और मेरे रब का भी शुक्रिया है, क्योंकि हदीस में है जो लोगों का शुक्रिया ना अदा करे तो समझ लीजिए कि उसने रब का भी शुक्रिया नहीं अदा किया। जो भी आपके साथ अच्छाई कर रहा है उसका शुक्रिया अदा कीजिए, तो आपका भी शुक्रिया और मेरे रब का भी शुक्रिया है। तो कहने लगा रब कौन होता है, मैं मानता ही नहीं। मैंने कहा क्यों नहीं मानते हो, कहने लगा सब नेचर है। मैंने कहा नेचर क्या होती है, कहता खुद से सब हो जाती है। मैंने कहा जब खुद से सब चीजें हो जाती हैं तो ये 5-6 लोगों का अमला मिल करके मेरा ऑपरेशन क्यों कर रहा था, खुद ब खुद मेरी पथरी का ऑपरेशन हो जाना चाहिए था, ऐसे कैसे हो गया, फिर आप लोग लगे क्यों, अब चुप सन्नाटा खींच लिया उसने। मैंने कहा बस इतना ही नेचर काम कर रहा था,
कहीं पे आप सन्नाटा खींच लिए, जब मेरी मामूली सी पथरी का ऑपरेशन खुद ब खुद नहीं हो सकता है और यहां नेचर जाकर के तुम्हारा फेल है, तो इतनी बड़ी निजाम और इतना बड़े कायनात ये खुद से कैसे तैयार हो गई, ये जरा तुमको सोचने की जरूरत है। वहीं पे खामोश हुआ तो आगे कुछ नहीं बोला। तो डॉक्टर साहब ने कहा, आपने नीम बेहोशी में ऐसा जवाब उसे दे दिया कि बेचारा सोचने पे मजबूर हो गया, कुछ कहा नहीं और आगे आकर के लगता है कहेगा भी नहीं। हमने कहा नहीं, हम तो इंतजार कर रहे हैं कि वो फिर आए हमसे मिले ताकि उनकी ये गलत फहमी दूर हो। इतनी बड़ी दुनिया है, आप ऐसे कैसे कह सकते हैं कि इसे कोई बनाने वाला नहीं, इसे कोई लॉर्ड और गॉड नहीं। तो जो दहरिए हैं वो भी इस बात को मानते हैं और आज की साइंस तो पहुंचते पहुंचते यहां तक पहुंच चुकी है। अब वो कह रही है कि इतना पता चलता है कि मरने के बाद कुछ और होने वाला है और मरने के बाद कुछ और आगे कार्रवाई होगी। ये नहीं मालूम होता कि क्या होने वाला है, ये कौन बताएगा जो वहां तक जा करके फिर लौट करके आया है, यानी मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वो ये बताएंगे कि मरने के बाद क्या होता है, वो ये बताएंगे कि मरने के बाद फिर जिंदगी मिलती है, वो ये बताएंगे कि मरने के बाद कब्र में तीन सवालात होते हैं, वो ये बताएंगे कि आप उन सवालात में पास होते हैं तो फिर आपके लिए जन्नत की खिड़कियां खुलती हैं, और ये कहा जाता है कि आप चैन से सोइए, इत्मीनान से रहिए, जैसे दुल्हन सोती और आराम से रहती है, और अगर खुदा न खास्ता जवाब में फेल हो गए और मुनाफिकीन या कुफार रहे और ये कह दिया हा हा लादरी मुझे खबर नहीं क्या है, तो फिर जहन्नम की खिड़कियां खोली जाएंगी और अजाब के फरिश्ते मुसल्लत किए जाएंगे, और एक गुर्ज अगर उसने मार दिया तो जमीन में ना मालूम कितने फिट नीचे तक इंसान चला जाए उसकी मार से। दरिंद और चरिंद और परिंद सभी मुतासिर होते हैं और वो जगह भी छोड़ करके भागना शुरू कर देते हैं। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर तुम्हें ये पता चल जाए कि वहां कब्र में क्या हो रहा है तो तुम दफन करना भी अपने मुर्दों को छोड़ दोगे। ये हालत है, इसीलिए ये सोचना कि इसके आगे कुछ नहीं है इंतहाई जहालत है, या ये कहना कि ये ताबूत किसी और के लिए रखा हुआ है, या ये सोचना कि हम मर जाएंगे तो फुर्सत हो जाएगी। जैसे बहुत से लोग जब परेशान होते हैं थोड़ा सा लाइफ में तो कहते हैं कि मरू नहीं जाते कि फुर्सत मिल जाती, या बहुत से लोग बच जाते हैं किसी हादसा से तो कहते हैं कि आज मरत मरत बच गए और आज मौत के मुंह से वापस चले आए। मियां, मौत ने अपना मुंह खोला ही नहीं था। अगर मौत अपना मुंह खोल देना तो कोई वापस वापस नहीं आता है। ये खाम ख्याली है कि मौत के मुंह में से वापस चले आए हैं। और जो ये कह रहे हैं कि आज मरत मरत बच गए ना, इसी तरीके से एक दिन कहने वाला कहेगा कि आज बचते बचते दुनिया से चले गए। कहने वाले को कहना पड़ेगा कि आज बचते बचते दुनिया से चले गए। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबे किराम के सामने हाथ पे यूं लकीर खींची, एक इधर से, एक इधर से, एक इधर से, एक इधर से, पूरा आपने चारों तरफ से लकीरों से घेर दिया। घेरने के बाद उसके बीच में एक लकीर आपने बनाई और इधर उधर से साइड से छोटी छोटी लकीरें ला करके बीच वाली जो लकीर थी उसमें ला करके टच किया, और बीच वाली लकीर से कुछ लकीरें निकाल करके बाहर आकर मदनी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया। उसके बाद सहाबे किराम से फरमाया, ये क्या है समझते हो? सहाबे किराम ने फरमाया, नहीं। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये बीच में जो घिरा हुआ है ये इंसान है और साइड से जो लकीरें उसे घेरे हुई हैं ये उसकी मौत है, ये उसकी मौत है जो इंसान को अपने चंगुल में लिए हुए है। और क्या फरमाया? आका ने फरमाया कि उससे टच होकर के जो बाहर लकीरें निकल रही इस दायरे से, ये इंसान की आरजुएं हैं, जो इंसान बड़ी बड़ी तमन्नाएं करता है और मंसूबे बनाता है, ये करना है, वो करना है, वो सामान लेना है, वो प्लेट लेना है, वो फ्लैट लेना है, और वहां पे बिल्डिंग बनानी है, वहां पे प्लाटिंग करनी है, और ये करना है। वो इंसान अपनी जिंदगी से आगे की आरजुएं रखता है और मंसूबे बनाता है। और उसके बाद फरमाया कि ये जो छोटी छोटी लकीरें ये साइड की लकीरों से आकर के बीच वाली में टच कर रही है, फरमाया ये इंसान के हादसे और परेशानियां हैं। या रिजवान हाजा व या रिजवान हाजा,
इससे बचता है, उससे बचता है और कहता है कि आज तरक के नीचे जात जात बच गए, आज मौत के मुंह में जात जात बच गए, आज तो मरत मरत बच गए, आज तो बस हादसा होता रहा, आज तो किस्सा खत्म रहा, बस बच गए। इस तरह से कहते कहते अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आज ये परेशानी, कल वो परेशानी, आज बुखार है, आज सर्दी है, आज एक्सीडेंट हो गया उससे बच के आया, आज टांग में चोट आ गई, कल हाथ में चोट आ गई, परसों कुछ अटैक की कैफियत हो गई, आज कोलेस्ट्रॉल बढ़ रहा है, दिक्कतें बढ़ती चली जा रही हैं, बीपी गड़बड़ हो रहा है, आज ब्रेन हेमरेज के पास जाते जाते वापस चले आए। आका मदनी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, यही सिलसिला चलता रहता है, फअत्ता जाअल अजल, यहां तक कि मौत आकर के उसे दबोच लेती है और उसकी आरजुएं धरी की धरी रह जाती है। यही फरमा रहा है मेरा रब, बल तुसिरून अल हयात दुनिया, तुम्हारी सारी खराबी की जड़ यह है, तुम नमाज इसलिए नहीं पढ़ते हो, तुम रोजा इसलिए नहीं रखते हो, तुम जकात इसलिए नहीं देते हो, तुम तिलावत इसलिए नहीं करते हो, तुम मुझे इसलिए नहीं याद करते हो, तुम लोगों के हुकूक इसलिए मारते हो, तुम दूसरों की मेड़ इसलिए काटते हो, तुम लोगों की दड़वाली इसलिए टापते हो, तुम लोगों के साथ गलत मामलात इसलिए करते हो कि तुम दुनियावी जिंदगी को तरजीह देते हो और तुम्हारी यही पूरी दुनिया मतमह नजर बनी रहती है और इसी के इर्द गिर्द तुम सोचते हो और यहीं पर रहना चाहते हो और इसी अंदाज से रह रहे हो, गोया तुम्हें जाना ही नहीं है और ऐसा चले जाते हो कि ऐसा लगा कि कभी आए ही नहीं थे। बल तुसिरून अल हयात दुनिया वल आखिरत खैरुन वअबका, तुम दुनियावी जिंदगी को तरजीह देते हो जबकि आखिरत सबसे बेहतर भी है और पायदार भी है, कभी न खत्म होने वाली है, जवानी नहीं वहां खत्म होगी, वहां की नियमतें नहीं फना होंगी, वहां पे कोई परेशानी नहीं लायक होगी, वहां पे कोई दिक्कत नहीं होगी, वह हमेशा रहने वाली चीज है, हर एतबार से वो बेहतर है, वहां जवानी मिली जो कभी जाय होने वाली नहीं, वहां की नियमतें कभी उसके लिए फना नहीं, वहां की खूबसूरती कभी उस पर जवाल आने वाला नहीं, वहां की बॉडी लैंग्वेज कभी उस पर कोई असर होने वाला नहीं, बाकी यहां जितनी चीजें हैं अल्लाह कह रहा है, मा इंदकुम यनफदु व मा इंदल्लाहि बाक, मा इंदकुम यनफदु व मा इंदल्लाहि बाक, जो कुछ तुम्हारे पास है वो सारा का सारा खत्म हो जाएगा, हाँ जो अल्लाह के पास है वही बाकी रहने वाला है। और अल्लाह के पास क्या है? अल्लाह के पास हमारे गोश्त पोस्त नहीं जाते हैं, हमारे वो अमाल जो सिद्क के साथ किए जाते हैं, हमारे वो अमाल जो इखलास के साथ किए जाते हैं, हमारे वो अमाल जो अल्लाह रब्बुल इज्जत के वास्ते किए जाते हैं, भले ही देखने में दुनियावी काम लग रहा हो लेकिन अगर सही नहज पे और सही तरीके पे और सही नियत से हमने किया है तो हमारे नामे अमाल में उसका वजन होगा। हत्ता कि हलाल रोजी और जायज खरीद और सही तरीके से खेती हमने इसलिए की है कि हम अपनी आरजू बचाए, हम इसलिए की है कि हम अपनी इज्जत बचाए, हमने इसलिए किया है कारोबार कि हम अपने खानदान वालों के काम आए, हमने इसलिए कारोबार किया है हम हलाल रोजी दो पैसा लाएंगे, खुद खाएंगे, अपनी आल औलाद को खिलाएंगे और उनके ऊपर खर्च करेंगे, और कोई बेचारा गरीब और मिस्कीन और बेवा और यतीम और यतीमा होगा हम उसे सपोर्ट देंगे जो भी हमारे बस में होगा, जाहिर अपने पास होगा तभी तो किसी के काम आ सकते हैं, खुद ही मोहताज है तो दूसरे के कैसे काम आएंगे। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये जायज तरीके से लाने वाला, ये हलाल तरीके से कमाने वाला, ये सही नहज पे चलने वाला, ये नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके के मुताबिक हासिल करने वाला, अगरचे देखने में ये दुनिया हासिल कर रहा है फिर भी कल कयामत में वो इस हाल में अल्लाह से मिलेगा कि उसका चेहरा 14वीं रात के चांद की तरह से चमकता हुआ होगा। सिर्फ क्यों? इसलिए कि उसका तरीका सही था, मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बतलाए हुए तरीके पे चल रहा था, भले देखने में दुनिया कमा रहा था लेकिन सुन्नत और शरीयत के मुताबिक और नियत सही करके ला रहा था। और इसी के अगेन आका मदनी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर कोई इस नियत से कमाता है कि हम लोगों पर रोब बिठाए, फख्र करें, तकब्बुर करें, लोगों को हॉर्न मार मार के तंग करें, एक कायदे की बाइक ले और कार ले और जिसके पास से
गुजरे उसे हॉर्न मार के डिस्टर्ब करें और कहें कि तुम्हारे पास क्या है, तुम साइकिल से चलते हो, देखो हमारे पास ये बड़ी कार है, इस तरह के फखरिया जुमले बोलें। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ऐसा शख्स कल क़यामत में आएगा इस हाल में कि अल्लाह उस पर नाराज होगा जबकि उसने हलाल तरीके से कमाया था। तो अगर हलाल तरीके से नीयत गलत है तब अल्लाह नाराज है, और अगर हराम तरीके से किसी की मेड़ काट के अपने में मिलाया जा रहा है तो फिर समझ लीजिए क्या होने वाला है। अच्छा, हम लोग भी अजब टोपी बाद है, 52 बीघा के मालिक हैं लेकिन जब तक मेड़ न दताए दे भाई तब तक इत्मीनान नहीं होता है ना। जब तक दूसरे की मेड़ ना काट ली जाए थोड़ा सा, सुबह निकले हाजी साहब हैं, 5 हज किए हैं, नमाजी साहब हैं, तस्बीह हाथ में है, फावड़ा दाहिने हाथ में है, गए हर बार ताकन क्यों नहीं दिखाते, एक फावड़ा की मेड़ पे बगल वाले पे लगाए और अपने में काटन कह सुभान अल्लाह एक तस्बीह वही है, दूसरा मारे ना और दूसरी मेड़ होगी तनिब काट के अपने मिलान कहन अल्हम्दुलिल्लाह, उसके बाद तीसरा मारन और के बाद तनिब और मिलान कहन अल्लाहु अकबर अल्लाह बहुत बड़ा है, इतना हराम अपने में आएगा। अगर मैं आपसे बता दूं कि इस बाल्टी में जो पानी भरा है इसमें एक कतरा पेशाब मिला हुआ है या एक कतरा शराब मिला हुआ है, हम में से कौन है जो इस्तेमाल करेगा? जाहिर है कोई नहीं इस्तेमाल करेगा। फिर वहां पे 52 बीघा जो हमारा हलाल है, एक बालिश हम दूसरे के लिए करके पूरा हराम क्यों कर रहे हैं अपने लिए? और यही गजा जब हमारे बच्चों के दिलो दिमाग में जाती है तो फिर उनकी सोच नहीं बिगाड़ेगी तो और क्या करेगी, लेकिन हमें फिक्र ही नहीं। फिक्र क्यों नहीं है? मरने की फिक्र नहीं, हिसाब देने की फिक्र नहीं, अल्लाह के सामने खड़े होने की फिक्र नहीं, इसीलिए अल्लाह कह रहा है बल तुसिरून अल हयात दुनिया, तुम दुनियावी जिंदगी को तरजीह देते हो, वल आखिरतु खैरुन वअबका, हमने इसलिए नहीं भेजा है सिर्फ तुम कमाई करते रहो, इसलिए नहीं भेजा है तुम अय्याशी करते रहो, इसलिए नहीं भेजा है तुम बिल्डिंगे बनाते रहो, इसलिए नहीं भेजा है तुम दुनिया कमा कमा करके खरमस्तियां कर रहो, इसलिए नहीं भेजा है तुम लग्जरी कारों से चलो और लोगों को तंग करो और हॉर्न मार मार करके लोगों को परेशान करो, इसलिए नहीं भेजा है कि तुम अपनी बिल्डिंग बना करके और अपने छत पे जा करके बगल वाले गरीब के घर में झांको और अगर बेचारा वो कुछ ऑब्जेक्शन करे तो तुम ये कहो कि अभी तुम्हारी हैसियत क्या है, अभी जेल करवा दूंगा, अभी पिटवा दूंगा, अभी ये कर दूंगा, अभी वो कर दूंगा, इसलिए तुम्हें नहीं भेजा है कि तुम किसी को तंग करो, इसलिए तुम्हें भेजा था कि तुम दुनिया में जाओ अपने काम आओ, अपने लोगों के काम आओ, इस्लाम के दाई बनो, ऐसे मुसलमान बनो जिसे देख करके गैर भी ये कहने पे मजबूर हो कि मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मानने वाला जा रहा है और वाकई उनका गुलाम है। गैर हमारे आमाल और किरदार को देख करके मुतासिर होता है, हमारी नमाजों को देख करके नहीं, हमारी नमाज को देखने मस्जिद में नहीं आता है, वो हमारे आमाल को देखता है, हमारी खेती कैसी है, हमारा अखलाक कैसा है, हमारा किरदार कैसा है, हमारा कैरेक्टर कैसा है, उसके साथ हम कैसे बात करते हैं और कितने प्यार से बात करते हैं और किस अंदाज से उससे मिलते हैं और कैसे उससे गुफ्तगू करते हैं और कैसे कलाम करते हैं, ये सब देख करके वो मुतासिर होता है। आज दुनिया में हर एतबार से हम मारे जा रहे हैं, दीनी एतबार से, दुनियावी एतबार से, कोई मकाम नहीं, कोई इज्जत नहीं, कोई रिफात नहीं, कोई बुलंदी नहीं, कोई हैसियत नहीं, हालत यहां तक पहुंची और नौबत यहां तक पहुंचे कि हिंदुस्तान के जिस कोने में जो चाहता है मॉब लिंचिंग करके हमारे नौजवानों को, हमारे नस्लों को, हमारे लोगों को मार करके फेंक देता है, कोई खड़ा होता है कमीना हमारी मां बहनों की इज्जत इसमत से खिलवाड़ करके हमारे औरतों को दागदार बना करके छोड़ देता है, न कोई केस बुक हो रहा है और अगर बुक भी होता है महीने दो महीने में रेपिस्ट और कातिल बार बार आ जाता है, अदालत उसे छोड़ देती है, कोई इज्जत नहीं, कोई काम नहीं, कोई हैसियत नहीं, कोई मर्तबा नहीं, एक जिल्लत और नकबत की जिंदगी गुजर रही है और हालत यहां पहुंच चुकी है कि ऐसा लगता है हमारा वजूद गैरों का एहसान है, ऐसा मालूम होता है उन्होंने हमें छोड़ रखा है इसलिए हम उनके सहारे पे जी रहे हैं। यह सूरत हाल हमारी और आपकी पहुंची है कि इसलिए कि हमने सीरत नबवी और सुन्नत नबवी मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तौर तरीके से एराज किया हुआ है, गैर देखते
फेंकता है, जैसे हम डंडी मारते हैं ऐसे ये भी मारते हैं, जैसे हम मेड़ काटते हैं ऐसे ये भी काटते हैं, जैसे हम नाप तौल में कमी करते हैं ऐसे ये भी करते हैं, जैसे हम गाली गलौज करते हैं ऐसे ये भी करते हैं, जैसे हमारी बातें गाली से शुरू होती है और गाली पे खत्म होती है, ऐसे ही हमारा और आपका हाल हो चुका है। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कयामत के करीब ऐसे लोग पैदा हो जाएंगे, मुसलमानों की हालत ये हो जाएगी कि गाली से बात शुरू करेंगे और गाली पे खत्म करेंगे, मिलेंगे तो एक दूसरे को गाली देंगे, सलाम नहीं होगा, खैरियत नहीं होगी। यही जमाना है। हमारे यंगस्टर, हमारी न्यू जनरेशन आज कहीं से मिलती है, काबे कहां रहे, उसके बाद साले और उसके बाद आगे दुनिया भर की गालियां चलती है, न सलाम होता है, न दुआ होती है, न खैरियत होती है। ये हदीस जो मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पेशीन गोई के तौर पर फरमाई थी और कहा था ऐसा हाल आएगा मुसलमानों के लड़के और मुसलमानों के घराने के बच्चे जिनकी जुबानों पे कलमा होना चाहिए, जिनकी जुबानों पे तिलावत होनी चाहिए, जिनकी जुबानों पे अल्लाह की हमद होनी चाहिए, जिनकी जुबानों पे मेरे नबी मोहतरम मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सना खानी होनी चाहिए, उनकी जुबानों पे गाली होगी। क्या ये हकीकत रही गांव के बच्चे, छोटे छोटे बच्चे माँ बहन की इतनी खुली खुली गाली देते हैं, खुदा की कसम कानों में उंगली देना पड़ता है। ये गलती उन बच्चों की नहीं, ये गलती हमारे हमारी आपकी है, हमारे गार्जियन की है, हमारे पेरेंट्स की है, हमारे बड़े की है, हमारे बूढ़े की है, हमारे नाना की है, हमारे दादा की है, हमारे चाचा की है, हमारी नानी की है, हमारी दादी की है, हमारे बाप की है। ये गलतियां इनकी है। हमारे बाज भांजे और बाज भतीजे जो वहां पे रह रहे होते हैं उनकी जुबान से कभी मैं गाली नहीं सुनता, और जब गांव में रह करके कुछ दिन बाद वापस आते हैं कभी कभी इतनी कच्ची गाली दे देते हैं, सुन करके शर्मिंदगी महसूस होती है। क्यों? इसलिए कि गांव का माहौल यही है, हमने और आपने यही क्रिएट किया हुआ है। हम जहां जाते हैं वहां के चाचा, वहां के नाना, वहां के बड़े, वहां के बूढ़े, वहां के गार्जियन, वहां के पेरेंट, वहां के जिम्मेदार हमसे ये कहते हैं मौलाना जरा इन नौजवानों पे बोलिए, नई जनरेशन पे बोलिए, ये अपने बड़ों का रिस्पेक्ट नहीं करते हैं, ख्याल नहीं करते हैं, उनकी खिदमत नहीं करते हैं, उनका लिहाज नहीं करते हैं। सब कुछ सही है, आपने उनकी तरबियत कब की है, आपने दीन के मुताबिक उन्हें ढाला कब है, आपने उन्हें दीन के मुताबिक चलाया कब है, आपने उन्हें दीन सिखाया कब है, आपने उन्हें कब ये बताया है बेटा वालिदैन कौन होते हैं, उनकी खिदमत का सिला क्या होता है, बुढ़ापे में अगर जरा सा उनका सहारा बन जाओगे वो कितनी दुआ देंगे, तुम्हारी दुनिया बनेगी और आखिरत बनेगी। ना हमने पढ़ाया, ना हमने सिखाया, ना हमने बताया, ना घरों में हमारे कोई दीनी तालीम है, ना हमारे घरों में कोई सीरत की किताब है, ना हमारे घरों में कुरान की तिलावत है, ना हमारे घरों में कोई सीरत की किताब कभी पढ़ी जाती है, कभी सुनी जाती है। हम तो सीरियल में हैं, हम नाच गाने में हैं, हम मोटू पतलू में हैं, हम तो खान देखने जा रहे हैं, मूवी देखने जा रहे हैं और उसे प्रमोट कर रहे हैं, और हद तो तब हो जाती है जब उसे देख करके उसका टिकट लेकर के बाकायदा फेसबुक और अपने स्टेटस पे उसका स्टेटस लगाते हैं कि हमने इसे देखा है, पठान देखी है, हमने फिल्म देखी है। एक तो फिल्म देख रहे हैं, दूसरे उसका प्रचार कर रहे हैं, डबल गुनाह है। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो जुर्म करे और फिर खुल्लम खुल्ला जुर्म करे, और खुल्लम खुल्ला जुर्म आका ने यह बतलाया, छुप करके कोई गुनाह करे और फिर यह कहे मैंने यह किया है, मैंने जिना किया है, मैं फलाऊख में गया था, मैं फिल्म हाउस में गया था, मैंने वहां फिल्म देखी, स्टेटस लगाए अपने जराइम का, स्टेटस लगाए अपने क्राइम का, स्टेटस लगाए अपनी बदमाशी का, स्टेटस लगाए अपनी अय्याशी का, स्टेटस लगाए गाने का, स्टेटस लगाए नाच और गाने का, स्टेटस लगाए फिल्मों का, और शेयर करे एक दूसरे को। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मेरी उम्मत के सभी लोग माफ कर दिए जाएंगे, ऐसे लोग कभी माफ नहीं किए जा सकते। क्यों? इसलिए कि उनके दिलों से गुनाहों का एहसास निकल जाता है, जराइम का एहसास निकल जाता है, कराइम का एहसास निकल जाता है, फिर वो तौबा करने के लिए तैयार नहीं होते हैं। आज हमारे यंगस्टर का हाल यही है, आज हमारी नई जनरेशन का हाल यही है, और इसके पीछे कहीं ना कहीं हमारे बड़े, हमारे बूढ़े, हमारे गार्जियन, हमारे पेरेंट, हमारी नानी, हमारी दादी, ये लोग जिम्मेदार हैं। इन्होंने दीन और ईमान इन्हें सिखाया नहीं, हद तो तब हो जाती है। हमारी वो नानी और दादी जिन्हें सही से दिखता नहीं, जिनके पैर कब्र में लटके हैं,
पेट में हाथ रहे, मुंह में दांत रहे, लुकमा कूचा नहीं जा रहा है, वो भी चश्मा लगा के अपने नाती और पोता से कहती है जरा ये वाला सीरियल लगा, वो वाला सीरियल लगा, तने वो वीडियो चला, तने वो ऑडियो चला, जिसके हाथ में तस्बीह होनी चाहिए थी, जिसके सामने कुरान मुकद्दस होना चाहिए था और जिसे मुसल्ले पे दिखना चाहिए था, वो हमारी बूढ़ी नानी और दादी का हाल ये है कि वो भी सीरियल में मस्त है, वो भी गाने में मस्त है, वो भी इसी तरह की हफवात और बकवास में मस्त है। क्या जमाने में पनपने की यही बातें हैं? इस तरीके से फिर ये तमन्ना करना कि हमारी आने वाली नस्ल ये अच्छी होगी, ये तमन्ना करना कि आने वाली नस्लें इस्लाम की अलमबरदार होंगी, फिर ये तमन्ना करना कि हमारे यंगस्टर ये इस्लाम के दाई होंगे, फिर ये तमन्ना करना कि हमारी ये नस्लें हमारा रिस्पेक्ट करेंगी, फिर ये तमन्ना करना कि हमारी ये नस्लें हमारा ख्याल करेंगी। एक जुनून है, एक पागलपन है ऐसा ख्याल जमाना। क्या ये हकीकत रही? हमारे बड़े और बूढ़े घर के बाहर ऐसे बैठते हैं, आगे पीछे सब दिखता है, गाली से बात करते हैं, गाली पे खत्म करते हैं और उसके बाद चाहते हैं हमारा बेटा जुनैद बगदादी हो, फिर ये चाहते हैं हमारा बेटा बायजीद बुस्तामी हो, फिर ये चाहते हैं हमारा बेटा अबू हनीफा हो, फिर ये चाहते हैं हमारा बेटा इमाम शाफई हो, लैस इब्ने साद हो, इमाम मालिक हो, फिर ये चाहते हैं हमारा बेटा मोइनुद्दीन अजमेरी बने, फिर ये चाहते हैं हमारा बेटा ख्वाजा निजामुद्दीन औलिया बने, फिर ये चाहते हैं हमारा बेटा मौलाना सैयद अबुल हसन अली मियां नदवी बने, फिर ये चाहते हैं हमारा बेटा मौलाना अब्दुल हलीम बने, जिन्होंने देवरिया जैसे छोटे गांव में जन्म लिया, जिसे दुनिया जानती तक नहीं, न वहां पे कोई फैक्ट्री है, न इस तरह की कोई चीज है, एक मामूली सा गांव है, वहां से उठे आए मानी में और 20 साल तक मानी में इनकलाब बर्पा किया, फिर जब वहां से निकले गुरेनी गए और गुरेनी में जाकर के जौनपुर की नशत सानिया की और जौनपुर का नाम फिर से पूरी दुनिया में रोशन किया। आज अगर जौनपुर और गुरेनी जाना जाता है तो उस मदरसे की बरकत से जिसे हजरत रहमतुल्लाह अलैह ने आबाद और शादाब किया था, एक अल्लाह वाले ने जंगल में मंगल कर दिया, जहां दोपहर में चलते हुए लोग खौफ खाते थे, वहां आज रात के 12 बजे लोग जाकर के काफी पीते हैं और इलाके में अमन और चमन रहता है। क्यों? एक अल्लाह वाले ने उठ करके पूरा निजाम बदल दिया। ये तभी मुमकिन है जब हम सही हो, हमारे बड़े सही हो, हमारे बूढ़े सही हो, उनकी सोच सही हो, उनकी जुबान सही हो, उनके ख्याल सही हो, उनके अफराद सही हो, उनके नजरिया सही हो, वो बच्चों के लिए अपने दुआ करने वाले बने, तहज्जुद में उठ करके उनके लिए दुआएं मांगे और गिड़गिड़ा गिड़गिड़ा करके अपने रब से कहें या अल्लाह ये मेरा बेटा है, ये मेरा पोता है, ये मेरा नाती है, अल्लाह तू इसे सवार दे, तू इसे दीन का दाई बना, तू इसे दीन का लंबरदार बना, या अल्लाह तू इसे ऐसा बना ये गांव में इनकलाब ना लाए, पूरे इलाके में नहीं पूरे हिंदुस्तान को बदल दे, कल की हमारी माएं, कल की हमारी बहनें, कल के हमारे बड़े, कल के हमारे गार्जियन, कल के हमारे बूढ़े, कल के हमारे जिम्मेदार रातों को उठ करके तहज्जुद में अपनी औलाद के लिए अपने रब के सामने रोया करते थे, जब सब सोते थे तो आंसू गिरा करके तकदीर बनवाते थे और चिन्ह करवाते थे। आज की हमारी माएं और बहनें और हमारे यंगस्टर 2-2.5 बजे तक सीरियल देखते हैं, वीर देखते हैं, वीर देखते हैं, मोटू पतलू देखते हैं और उसके बाद 2:30 बजे जब मांगने का वक्त होता है तब एक मैसेज दीनदारी का डाल करके ये नींद की आगोश में चले जाते हैं, फिर 9-10 बजे उठते हैं। इस तरीके से न इनकलाब आया है न आ सकता है, इस तरीके से एक एक करके हमें और आपको दुनिया से खत्म किया जाएगा और हम बैठ करके तबसरे करते रहेंगे। अगर इनकलाब चाहते हैं तो हम पहले अपने आप को संभालें, हमारे बड़े संभालें, हमारी नानी संभालें, हमारी दादी संभालें। एक वाकया नकल करके अपने नौजवानों पे 10 मिनट के लिए आना चाहता हूं। एक वाकया गौर से सुने हमारे गार्जियन, गौर से सुने हमारे पेरेंट, गौर से सुने हमारी दादी, गौर से सुने हमारी नानी, गौर से सुने हमारे बड़े और बूढ़े। दादा रहमतुल्लाह अलैह जब मौजूद थे, वालिदे मोहतरम को कुछ शाखें थी मदरसे की गिनी और चुनी 2-4 शाखें, शुरू का मामला था, सर्वे करने के लिए भेजा। एक इलाके में पहुंचे तो देखा कि एक उस्ताद, वो भी उम्र दराज, और 60 बच्चों को अकेले पढ़ा रहे थे। कितने बच्चों को? 60 बच्चों को एक उस्ताद अकेले पढ़ा रहे थे। वालिदे मोहतरम ने हर जगह टेस्ट लिया हुआ था बच्चों का, बच्चे बहुत अच्छे नहीं निकले, वहां के बच्चों का जब टेस्ट लिया तो तमाम बच्चे बहुत अच्छे निकले, तो बड़ा ताज्जुब हुआ। वालिद साहब ने पूछा कि जरा यह बताएं कि यह कैसे मुमकिन है कि आप 60 बच्चों को पढ़ा रहे हैं?
और 60 बच्चे बहुत अच्छे हैं। कहने लगे असल में फजर में उठ जाता हूँ, उसी वक्त से पढ़ाना शुरू कर देता हूँ, फिर बीच में कुछ चाय पानी करता हूँ, फिर उसके बाद पढ़ाने लगता हूँ, फिर जोहर में थोड़ा सा आराम करके फिर चालू हो जाता हूँ सुनना सुनाना शुरू, फिर मगरिब बाद ऐशा बाद, ऐसे ही हर बच्चा आता रहता है सुनाता रहता है, इसलिए बच्चे ठीक है। वाली साहब ने कहा हो ही नहीं सकता, ये पॉसिबल है ही नहीं, इतनी मेहनत का ये नतीजा नहीं है, कोई और राज है, आप छुपा रहे हैं, कोई और राज है। कहने लगे नहीं ऐसे ही मौलाना, ये है वो है। वाली साहब ने कहा नहीं वो राज बताइए, बहुत से लोगों को हमने और जगहों पे मेहनत करते देखा है लेकिन उनके बच्चों का ये हाल तो नहीं है, आपके बच्चे माशाल्लाह कमाल के और आप अकेले और 60 बच्चों को और आप एजेंट। कहने लगे हजरत क्या बताएं, जब 2:30 रात बजता है तो मैं उठता हूँ और जो भी तौफीक मिलती है अल्लाह के सामने 2-4 रकात तहज्जुद पढ़ता हूँ, फिर अल्लाह से दुआ मांगता हूँ अपने लिए, आल औलाद के लिए और इन बच्चों के लिए कि अल्लाह इन्हें कुछ बना दे। कौन है वो माँ जो ये करने के लिए तैयार है, कौन है वो बाप जो ये करने के लिए तैयार है, कौन है वो नानी जो ये करने के लिए तैयार है, कौन है वो दादी जो इस तरह से गिड़गिड़ाने के लिए तैयार है। बैठ करके अपनी आल औलाद की हरदम शिकायत तो होती रहती है, हरदम बद्दुआएं तो चलती रहती हैं, हरदम बद्दुआएं तो दी जाती हैं, उछीन का भवा मरु नहीं जाते, गड़ू नहीं जाते, गिर जाते भैंसों टंगे टूट जाती तो बड़ा अच्छा है, पैरों टूट जाते तो बड़ा अच्छा है, अब टूट गो तब मुंह झुलाया बैठी ने, अब रोवा थे अपने तो बद्दुआ दे रही थी, अब रो क्यों रही हो, अपने तो बद्दुआ दे रही थी रो क्यों रही है। अगर गलती से बद्दुआ निकल जाए और कबूलियत का टाइम है तो कबूल हो जाता है और काम हो जाता है, तो फिर अगर कायदे से दुआ दी जाएगी तो क्यों अल्लाह नहीं कबूल करेगा। भाई कुछ लोगों की दुआएं रद्द नहीं होती, उसमें से एक वालिदैन की दुआ औलाद के हक में, लेकिन हम करने ही के लिए नहीं तैयार है, मानने ही के लिए नहीं तैयार है। हाँ शिकायतें सबको अपनी आला औलाद से, ये शिकायतें खत्म करके हमारी नानी और दादी, हमारे नाना और दादा और हमारे बाप और गार्जियन, मैं बड़े अदब से लेकिन पूरी शिद्दत से आपसे कह रहा हूँ कि उनकी भलाई के लिए आप दुआएं मांगें और मौका मिले जब वो मूड में रहे तो कुछ नसीहत करें और कुछ ना कुछ दीनी किताबें घरों में पढ़ने का माहौल बनाएं। और अपने नौजवानों से कहता हूं मेरे प्यारे नौजवानों, कौम की रीढ़ की हड्डी तुम्ही हो, कौम के खेवन हार तुम्ही हो, कौम की नैया को पार लगाना ये तुम्हारे जिम्मे है और तुम्ही सो रहे हो, तुम्हारी ये जिम्मेदारी थी। इस दुनिया को तुम इधर से उधर कर देते और जब तक तुमने अपने आप को पहचाना था और जब तक तुमने अपनी हैसियत को पहचाना था और जब तक तुमने अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस फरमान को पढ़ा था और उसे अमली जामा पहनाया था जिसमें आका मदनी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया 7 लोग ऐसे हैं कल कयामत में जिन्हें अल्लाह अपने अर्श के साए में जगह देगा, जिस रोज उसके साए के सिवा कोई साया नहीं होगा। कल कयामत में जब पसीना लोगों की ठोड़ियों तक आ रहा होगा, किसी को उसकी बदामालियों की वजह से पसीना लगाम लगाए हुए होगा, किसी के पसीना उसके कोल्हे तक होगा, किसी के पसीना उसके घुटने तक होगा और किसी का पसीना उसके टखने तक होगा, जैसे बदामालियां होंगे ऐसे ही लोग पसीने में डूबे होंगे। अल्लाह रब्बुल इज्जत ऐसे हालात में भी 7 किस्म के लोगों को अपने अर्श के साए में जगह देगा। सहाबे किराम रिज़वानुल्लाहि तआला अलैहिम अजमईन ने पूछा अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो 7 लोग कौन होंगे, अकबदरी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तफसील से शुमार फरमाया और गिनाते गिनाते आपने फरमाया शाबुन नशा फी इबादतिल्लाह तआला, एक नौजवान भी होगा जो अल्लाह की इबादत में पला और बड़ा हो, जिसे 15 और 16 साल की उम्र हुई और उसने नमाज नहीं छोड़ी, उसने तिलावत नहीं छोड़ी, उसने जिक्र नहीं छोड़ा, उसने अल्लाह से लौ लगाना नहीं छोड़ा, अल्लाह के सामने गिड़गिड़ाना नहीं छोड़ा, इस तरीके से वो अपने रब को मनाता रहा और लोगों के साथ अच्छा मामला करता रहा, किसी को बिना वजह सताया नहीं, किसी को तकलीफ नहीं दी, किसी पर बोझ नहीं बना, लोगों के काम आता था, गरीबों और मिस्किनों और यतीमों के लिए बोझ नहीं और बोझ उठाने वाला बनता था, ऐसा नौजवान था। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इस नौजवान को भी अल्लाह अपने अर्श के साए में उस रोज, जिस रोज किसी का साया नहीं होगा और किसी को साया नहीं मिलेगा, अल्लाह अपने अर्श के साए में इस नौजवान को जगह देगा। मेरे प्यारे नौजवानों, कहीं ऐसा तो नहीं हमारी और आपकी जवानियां ये कहीं फिल्मों की नजर हो रही है, कहीं ऐसा तो नहीं हमारी और आपकी
जवानियां ये सीरियल की नजर हो रही है, कहीं ऐसा तो नहीं हमारी और आपकी जवानी जाकर के होटलों पे बर्बाद तो नहीं की जा रही है, कहीं ऐसा तो नहीं ये जवानी मस्तानी होती है, हम और आप मस्त होकर के कहीं खुराफात में अपनी जवानी को बर्बाद तो नहीं कर रहे हैं। कल कयामत में जो 5 सवाल होगा और उन 5 सवालों का जब तक जवाब नहीं दे दोगे तब तक आगे हिलने का मौका नहीं दिया जाएगा। उसमें से एक सवाल ये होगा, अन शबाबी ही फीमा अबला, हमने जवानी दी थी, जवानी कहां बर्बाद की, जवानी कहां गुजारी, बोसीदा कहां किया। 15-16 साल के बाद 33 साल तक जो दौर शबाब था, जो जवानी का दौर था, तुमने कहां गुजारे, कहीं ऐसा तो नहीं था चौराहों पे बर्बाद किया, कहीं ऐसा तो नहीं था पुलिया पे बैठ करके लुखई करते हुए ये जवानी गुजर गई, कहीं ऐसा तो नहीं था चौराहे पे बैठ करके बूढ़ों और गुजरने वालों का तुम मजाक करते थे और इसी तरह से तुमने अपनी जवानी के औकात को खो दिया है। मेरे प्यारे नौजवानों, आज जितना चाहोगे सजदा पे सजदा कर सकते हो, कोई रुकावट नहीं है, पैर काम कर रहा है, हाथ काम कर रहे हैं, चलने की सलाहियत है, बैठने की सलाहियत है, दौड़ने की सलाहियत है। आज चाहोगे कुछ सीखना तो आसानी से सीख सकते हो, एक पारा नहीं कई पारे की तिलावत कर सकते हो। आज चाहोगे एक पारा नहीं कई पारा इमाम के पीछे खड़े होकर के सुनना चाहोगे, आसानी से सुन सकते हो, लेकिन तुम्हें कौन सा रोग लग गया है, तुम किसी माशूका के चक्कर में पूरी पूरी रात जागते हो और अगर वो नाराज हुई तो तुम भी अपनी नींद खो देते हो उसे मनाने के चक्कर में और अपनी डार्लिंग के चक्कर में तुम अपनी जवानी मस्तानी करके बेकार कर रहे होते हो और अगर उसे आंसू गिर गए तो तुम्हारी नींद हराम हो जाती है। क्या कभी तुमने अपनी माँ के आंसू को देखा, क्या कभी तुमने अपने बाप को तड़पता हुआ देखा, क्या कभी तुमने माँ का जो आंसू गिर रहा था उसे रोकने की कोशिश की, तुमने अपने माँ को नाराज किया, अपने बाप को नाराज किया, अपनी नानी को नाराज किया, अपनी दादी को नाराज किया। खुदा की कसम खा के कहता हूं, अगर बाप नाराज है और बाप के आगे अगर माँ नाराज है, हजारों वाली अल्लाह मिल करके भी तुम्हारी बिगड़ी नहीं बना सकते हैं अगर तुम्हारी माँ तुमसे नाराज है। अगर माँ नाराज है और माँ दुआ नहीं दे रही है तो फिर यकीन मानिए कि तुम्हारी जिंदगी जहन्नम बन के गुजरेगी और यही भोग करके दुनिया में जाना है। मूसा अला नबीना अलैहि सलातु वस्सलाम जैसा जलीलुल कदर पैगंबर जिसकी जलालत का ये आलम है कि फरिश्ता आया और इंसानी शक्ल में आके कह दिया हम आपकी रूह निकालने आए हैं, हम फरिश्ते हैं। मूसा अलैहि सलाम ने समझा कोई कमीना आके मजाक कर रहा है, एक थप्पड़ खींच के मारा और उनकी आंख निकल के बाहर चली आई। गए अल्लाह मियां के कहन भैया ये अब हम ना जीवे क्योंकि रूह निकाले। अल्लाह ने फरमाया हम सिस्टम चेंज कर देते हैं, जाने दो हम बदल देते हैं। बहरहाल वाकया थोड़ा तफसीली है, मैं यहीं पे रोक के कहता हूं, जब हजरत मूसा के वालिदा का इंतकाल हुआ, वक्त का पैगंबर है, उसके बावजूद अल्लाह क्या कहता है मालूम है, ए मूसा अब संभल के रहना, तुम्हारी मां चली गई है, अब संभल के रहना, तुम्हारी माँ चली गई है। जब तुम निकलते हो माँ का दिल धड़कता है, जब तुम सफर पे होते हो माँ तमन्नाएं करती है, बेटा गया है सलामती के साथ वापस चला आए, जब तुम कारोबार में निकलते हो माँ की ये तमन्ना होती है बेटा गया है खाली हाथ ना लौटे, जब तुम नहीं निकलते हो और तेजी से तुम जाते हो माँ का दिल धड़क उठता है कहीं हादसे का मेरा बेटा शिकार ना हो जाए। कितनी मरतबा अल्लाह सिर्फ तुम्हें इसलिए छोड़ देता है कि तुम्हारे वालिदैन तुम्हारे बूढ़े माँ बाप तुम्हारे लिए तमन्नाएं कर रहे होते हैं, काश तुम ठीक रहो, काश तुम ठीक रहो। जब तुम अय्याशियों में लगते हो वो उठ उठ करके तुम्हारे लिए रोती है और तड़पती है, लेकिन क्या बात है तुम्हारी जब शादी हुई और 2 पैसा आ गया तो तुम कहते हो माँ तुम अपना हिसाब ले लो और कितना हिसाब चाहिए। माँ अगर एक दिन का हिसाब लेने पर आए खुदा की कसम तुम दे नहीं सकते हो, कभी नहीं दे सकते। एक नौजवान ऐसे ही गुस्सा हुआ और अपनी मां से कहने लगा कि मां बहुत बोलती हो हिसाब ले लो। होता है ना डार्लिंग के आंसू पोछे जाते हो, कभी मां का भी आंसू पोछा है, कभी देखा है कि मां के आंसू कैसे गिर रहे हैं। एक कतरा अगर गिर गया तुम्हारी वजह से तो समझ लो कि तुम्हारी दुनिया और आखिरत दोनों अजीरन हो जाएगी, दोनों बर्बाद हो जाएगी। तो कहने लगा कि अम्मा हिसाब ले ले। उसकी वालिदा ने कुछ कहा नहीं। ठंडी की सर्द रात थी और बहुत तेज कड़ाके की ठंडी पड़ रही थी और हाँ जनाब सो रहे थे,
वालिदा गई, जब ये खर्राटे ले रहे थे नींद में थे, तो ले जा करके उनकी तरफ ठंडा पानी डाल दिया, इन्होंने करवट ले लिया। उसके थोड़ी देर बाद जब फिर नींद में गए, फिर ठंडा पानी डाल दिया, फिर ये सीधे हो गए। फिर जैसे नींद शुरू हुई, फिर ठंडा पानी थोड़ा सा डाल दिया, उड़ के बैठ गए और लगे बकबकाने। वालिदा ने कहा बस एक घंटा नहीं गुजर पाया कि आपा खो दिए तुम, और अभी इस शाम तुमने कहा था कि माँ तू क्या कर ले, अपना हिसाब ले ले। हमने बेटा अभी एक रात का पूरा हिसाब नहीं लिया है, अभी थोड़े वक्तों का हिसाब लिया तो तू बर्दाश्त नहीं कर सका। ऐसी हमने हजारों रातें तेरे लिए जाग के गुजारी हैं, जब तू छोटा सा था और तू क्या क्या करता था, तुझे सर्दी से बचाने के लिए हम तुझे गर्म लिहाफ में लपेटते, तू पेशाब कर देता, हम पूरी रात भीग भीग करके इसी सर्द रातों में, कड़ाके के रातों में गुड़गुड़ा करके, बर्दाश्त करके और नींद को कुर्बान करके और जाड़ा और गर्मी बर्दाश्त करके, सर्दी और गर्मी बर्दाश्त करके और इन परेशानियों को झेल करके और तमाम तरह की मुसाइब और मुश्किलात झेल करके तुझे बचाते थे, तभी बाबू को ठंडी न लगे, इसे ठंड न लगे, इसे गर्मी न लगे, इसे हवा न लग जाए, इसे बुखार ना आ जाए, इसे एलर्जी ना हो जाए, इसे छींक ना आए, इसे खांसी ना आए, इसका सीना जाम ना हो जाए। पूरी पूरी रात हमने तुझे बचाया है और सैकड़ों रातें हमने ऐसे गुजारी है, तू कह रहा था तू हिसाब ले ले पूरी जिंदगी का, एक रात का हिसाब तू दे नहीं सका। ऐ सबा तुझ पे ये रात भारी है, जिस तरह हमने तमाम उम्र गुजारी है इस तरह। ये माओ का कलेजा होता है, ये वालिदैन का कलेजा होता है। इसलिए प्यारे नौजवानों अपने को संभालने की कोशिश करो, प्यारे नौजवानों अपने आप को पहचानने की कोशिश करो, प्यारे नौजवानों तुम मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुलाम हो, तुम्हारे हीरो मोहम्मद अरबी है, तुम्हारे हीरो सिद्दीक अकबर है, तुम्हारे हीरो फारूक आजम है, तुम्हारे हीरो उस्मान गनी है, तुम्हारे हीरो अली मुर्तजा है, तुम्हारे हीरो जैद इब्न तारिक है, तुम्हारे तारीख इब्न ज़ियाद है, तुम्हारे हीरो सलाउद्दीन अय्यूबी है, जिन्होंने मस्जिद अक्सा को यहूदियों के कब्जे से छीन करके तुम्हारे हवाले किया था, जब रूपर एम्पायर पूरी फौज लेकर के आया था मस्जिद अक्सा पे चढ़ाई करने के लिए, पूरी पूरी रात ये बंदा जाग करके और पूरी पूरी रात रो करके आंसुओं का दरिया बहा करके अल्लाह से मांगा था फतह दे दीजिए और मस्जिद अक्सा को हमारे हवाले कीजिए, उसने छीन करके हमारे हवाले किया था। हाय हमारी अय्याशी, हाय हमारी बदमाशी, हाय हमारी गफलत, हमने फिर से इसे यहूदियों के हवाले कर दिया, जिसमें एक नमाज का सवाब 50,000 नमाजों के बराबर है, लेकिन हमें पता भी नहीं है। ये हमारी गफलत है, ये हमारी नादानी है, और नादानी यहां तक बढ़ी कि सारे सबूत होते हुए, एविडेंस होते हुए, शवाहिद होते हुए हमारी बाबरी मस्जिद आस्था के नाम पे सुप्रीम कोर्ट ने मानते हुए कि है, फिर भी गैरों को दे दिया। ये हम और आप थे जिन्होंने देने दिया, अगर कोई वाकई मुजाहिद होता तो अपने हाथ से जाने ना देता। ये हमारी कमी है, हमारे नौजवानों की कमी है, जिनके अंदर इश्क आ जाता है, जो औरतों की याद में रात को रोते हैं और अल्लाह की याद में नहीं रोते हैं, जिन्हें इन गुनहगारों से मोहब्बत होती है, शाहरुख और सलमान जैसे लोगों से, और जिन्हें अपने नबी से प्यार नहीं होता है, और जो वाकई इनका हीरो है शाहरुख पठान, जो दिल्ली की जेलों में 3 साल से बंद है, दिल्ली दंगे में जिसने पुलिस के सामने आंखों में आंखें डाल करके फायर किया था, जिसकी वजह से हमारी हजारों जानें बच गई और हजारों माओं और बहनों की इस्मत दब बच गई, और उनकी इस्मत पे डाका नहीं डाला गया, 3 साल से बेचारा जेल में है। उस हकीकी हीरो को हम और आप भूले हुए हैं, कभी दुआ में नहीं याद करते, और फर्जी हीरो जिन्होंने दुनिया को जराइम और से भर दिया है उनके पीछे चलते हैं, कैसे हम पन पाएंगे और कैसे हमारा फ्यूचर और मुस्तकबिल सही होगा। इसलिए नौजवानों अपनी हकीकत को पहचानो और अपने मकाम को पहचानो। मेरे भादों के नौजवानों, मैं तुमसे यहां इज्जत की भीख मांगने नहीं आया, मैं तुमसे यहां पैसे का सवाल करने नहीं आया, मैं तुमसे यहां इज्जत का सवाल करने नहीं
नहीं आया, मैं तुम्हारे सामने लफाजी करने नहीं आया हूँ, मैं दिल का दर्द लेकर के तुम्हारे दरमियान आया हूँ। तुम कहाँ भागे चले जा रहे हो? जानिब मगरिब, उधर जाता है सूरज भी तो जाकर डूब जाता है। मगरिब मत जाइए, मशरिक की तरफ आइए। मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके गुलामों को पहचानिए और अपनी हैसियत को पहचानिए। आप ही थे जिसका नाम सुनकर के यूरोप और अमेरिका कांपता था। आप ही थे जो सैलाब बला खेज थे। आप ही थे जो एक तूफान हुआ करते थे और आप ही हैं अब मामूली हवाओं से डरते हैं। आप ही हैं मामूली पटाखे से डरते हैं। आप हैं मामूली चिंगारियों से डरते हैं। ये कब तक चलेगा? खौफ निकालिए, डरने का खौफ खत्म कीजिए, मौत को याद कीजिए, मौत से मोहब्बत कीजिए। खुदा की कसम, जो मौत से नहीं डरता है पूरी दुनिया उसे झुकती है, और जो मौत से डरता है पूरी दुनिया उसे डराती है। खालिद इब्ने वलीद रजी अल्लाह तआला जिनकी एक एक जंगों में नौ नौ तलवारें टूटी है। गज़वे मूता में 3000 लश्कर इधर था, 9 तलवार टूटी थी, 1,00,000 से ऊपर उधर ईसाई थे। खालिद इब्ने वलीद भिड़ गए और पूरे लश्कर को बचा करके लेकर के आया। 9 तलवार टूटी थी, जख्म का कोई हिस्सा ऐसा नहीं रह गया था जिस पे जख्म ना हो, फिर भी मौत कहां हुई? बिस्तर पे हुई। आपने फरमाया, ऐ काफिरो, जिस मौत से तुम डराते हो खुदा की कसम वो मौत मुझे शाह से ज्यादा मीठी लगती है। और आप ही का ये कौल है, अगर जिंदगी लिखी है तो मौत खुद जिंदगी की हिफाजत करती है, और अगर मौत लिख दी गई है तो फिर दौड़ते हुए जिंदगी मौत से खुद चिपक जाती है। इसलिए ये डर निकाल दो और अपने हकीकी हीरो को पहचान लो। इंशाअल्लाह ताला कल हमारा नहीं था, कल हमारा था, आज भले नहीं है, आइंदा फिर हमारा होगा। भादो के लोगों, मैं अपने अपना दर्द आपके सामने बयान किया, पूरी उम्मीद यही है कि आपने इस दर्द को महसूस भी किया होगा और समझा भी होगा। अल्लाह रब्बुल इज्जत इन चंद बातों पे हमें और आपको अमल करने की तौफीक नसीब फरमाए। हयात बाकी, मुलाकात बाकी, बहुत सी बातें भी बाकी हैं, बहुत से दिल का दर्द भी बाकी है, जो हम फिर आएंगे तो करेंगे इंशाअल्लाह ताला।